बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम क्लास। टुडे द टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज़ केमिस्ट्री ऑफ एसिड रेन एंड ग्रीन हाउस इफेक्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिस्कस द इंट्रोडक्शन। देयर इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग कनेक्शन बिटवीन लाइफ फॉर्म ऑन अर्थ एंड द नेचर ऑफ अर्थ्स क्लाइमेट विच डिटरमाइंस इट्स सुटेबिलिटी फॉर लाइफ। व्हेन द फर्स्ट प्रिमिटिव लाइफ मॉलिक्यूल वर प्रोफाउंड अप्रोक्सीमेटली 3.5 बिलियन ईयर अगो, the atmosphere was very different from its present state. Here we discuss the strong connection life form on earth and the earth's climate jo determine karta hai suitability life ki on earth. The first primitive life molecule hame found hua approximately 3.5 billion year ago and the life is वेरी डिफरेंट फ्राम इज प्रेजेंट स्टेट। ड्यूरिंग द लास्ट 200 ईयर अगो एन अदर ऑर्गेनिज्म ह्यूमन काइंड हैज़ इंगेज्ड इन अ नंबर ऑफ एक्टिविटीज दैट आर आल्टरिंग द एटमोसफियर प्रोफाउंडली। पिछले 200 सालों से ह्यूमन्स की एक्टिविटीज़ के ज़रिए से एटमोसफियर के अंदर बहुत ज़्यादा चेंजिंग्स आ रही हैं। इफेक्ट ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज़ ऑन द एटमोसफियर आर समराइज्ड बिलो। Industrial activities which emit a variety of atmospheric pollutants including sulfur dioxide, particulate matter, photochemically reactive hydrocarbons, chlorofluorocarbons and inorganic substances, के industrial activities की वजह से हमारे पास ये सारे substances atmosphere में emit हो रहे हैं। Burning of large quantities of fossil fuels which can introduce carbon dioxide, carbon monoxide, sulfur dioxide, nitrogen oxide, hydrocarbons and particulate soot. Here soot word can come in solid, gaseous or liquid state. Polycyclic aromatic hydrocarbons and fly ash into the atmosphere. Alteration of land surface including deforestation. Burning of biomass and vegetation including tropical and subtropical forest and savanna grasses which produce atmospheric carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide and particulate soot and polycyclic hydrocarbons. Here tropical and subtropical forests are characterized by the low variabilities in annual temperature and high level of rainfall. Increased acidity in the atmosphere. How the acidity of the atmosphere increase? As level of carbon dioxide increase due to human activities such as burning of fossil fuels, amount of carbon dioxide absorbed by the ocean also increase, and hence the acidity of the atmosphere increase. Production of pollutant oxidant in localized areas of the troposphere. Elevate levels of infrared absorbing gases, कि ये infrared absorbing gases के level को elevate कर देता है. Threats to the ultraviolet filtering ozone layer in the stratosphere. And how the pollutant oxidant in localized areas of the troposphere, because troposphere is the lowest layer of earth atmospheres, so it is used about localized areas for the atmosphere and it elevate level of infrared absorbing gases, usko badha deta infrared absorbing gases ke level ko. ये थ्रेट है टू द अल्ट्रावायलेट फिल्टरिंग ओजोन लेयर इन द एटमोसफेयर के लिए. इंक्रीज कोरोजन ऑफ मटीरियल increase corrosion of material induced by atmosphere pollutants. माहौलियाती आलूदगियों से मुतासिर होने वाले मवाद का भी ये जंग वगैरह लग जाती है या गल सड़ जाता है. Now we discuss the acid rain. Acid rain or acid deposition is a broad term that include any form of precipitation with acidic component such as sulfuric acid or nitric acid that fall to the ground from the atmosphere in wet or dry form. This can include rain,
स्नो, फोग, हेल और इवन डस्ट दैट इज एसिडिक. Here we discuss the acid rain. How it is, what is acid rain? Acid rain is the simple component such as sulfuric acid or nitric acid which fall to the ground from the atmosphere in the form of wet or dry. And this is, this may be rain, snow, fog, hail, even dust. These all are acidic. Another definition of acid rain is a rain or any other form of precipitation that is unusually acidic, meaning that it possesses elevated levels of hydrogen ions of low pH. It can have harmful effect on plants, aquatic animals and infrastructures. Acid rain is caused by the emission of sulfur dioxide and nitrogen oxide, which react with the water molecule in atmosphere to produce acid. यहाँ पे हम ये डिस्कस करना चाह रहे हैं कि एसिड रेन जो है वो दो मेन कंपोनेंट्स से मिलकर बनी है. वो मेन कंपोनेंट्स हमारे पास क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड एंड नाइट्रोजन ऑक्साइड, जो कि इन्वायरमेंट के एटमॉस्फेयर के वाटर के साथ मिलकर प्रोड्यूस करते हैं एसिड्स, जो कि एसिड रेन की शक्ल में हमारे पास फॉल करती है ग्राउंड पर. और ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है प्लांट्स के लिए, एक्वेटिक एनिमल्स के लिए और ह्यूमन बीइंग्स के लिए. नेक्स्ट इज एसिड प्रेसिपिटेशन. एसिड प्रेसिपिटेशन रेफर टू एनी प्रेसिपिटेशन, रेन, फोग, मिस्ट और स्नो दैट इज मोर एसिडिक देन नॉर्मल. एसिड रेन कैन आल्सो बी इज डिफाइंड एज द रेन हैविंग पीएच वैल्यू लेस देन 5.6. In the absence of any pollution, rain is fall normally slightly acidic because carbon dioxide in the air radially dissolve in and combine with water to produce a weak acid, carbonic acid. Pollution के बगैर जो rain हमारे पास fall करती है वो normally slightly acidic होती है because carbon dioxide जो उसमें radially dissolve होता है और वो combine करता है वाटर के साथ और प्रोड्यूस करता है एक वीक एसिड जो कि कार्बोनिक एसिड है. एंड देन इट इज़ डिफाइंड एज एनी प्रेसिपिटेशन विद अ पीएच ऑफ 5.5 और लेस. एसिड प्रेसिपिटेशन शो द प्रेजेंस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड एंड नाइट्रिक एसिड. एसिड प्रेसिपिटेशन के अंदर मेनली हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड होता है और नाइट्रिक एसिड होता है. Researches at California Institute of Technology have found that the fog in the Los Angeles areas typically has a pH between 2.5 and 3. California के Institute of Technology में हमने ये find किया है कि Los Angeles के areas में जो typically pH record की गई है वो 2.5 से 3 तक की है, और forest mountains में found हुई है fog water with pH of 2.8. ड्रिपिंग होता है फ्रॉम पाइनीडल्स. इन इंडस्ट्रियलाइज एरियाज एंड इन अर्बन सेंटर प्रेसिपिटेशन इज मोर एसिडिक देन नॉर्मल. तो इंडस्ट्रियलाइज एरियाज में और अर्बन एरियाज के अंदर जो प्रेसिपिटेशन होती है वो नॉर्मल प्रेसिपिटेशन से बहुत ज़्यादा एसिडिक होती है. And this is 10 to 100 time more acidic than normal, and value as low as pH 1.5, 10,000 time more acidic than normal, have been recorded. In early December 1982, Los Angeles experienced a severe 2-day episode of acid fog. लॉस एंजिलस के अंदर दिसंबर 1982 में उन्होंने एक्सपीरियंस किया अ सीवियर 2-डे एपिसोड ऑफ एसिड फॉग. दिस एसिड फॉग इज कंसिस्ट ऑफ हैवी कंसंट्रेशन ऑफ एसिड मिस्ट पार्टिकल्स एट ग्राउंड लेवल विच रिड्यूस विजिबिलिटी एंड वर वेरी इरिटेटिंग टू ब्रीथ. ये जो फॉग थी वो कंसिस्ट हुई थी हैवी कंसंट्रेशन ऑफ एसिड मिस्ट की पार्टिकुलेट्स की पार्टिकल्स की एट ग्राउंड लेवल, और उसने रिड्यूस कर दिया था विजिबिलिटी को और बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग थी ब्रेथ में. द पीएच ऑफ वाटर इन दिस पार्टिकल वाज 1.7, मच लोअर देन एवर बिफोर रिकॉर्डेड फॉर एसिड प्रेसिपिटेशन. उससे पहले एसिड प्रेसिपिटेशन के लिए जो भी पीएच फाइंड की गई थी ये उससे बहुत ज़्यादा लो थी, जो थी 1.7. डिपोजिशन प्रोसेसेस.
Once acids are formed, these acids can be deposited at the earth surface in two ways. जब एक बार एसिड्स बन जाते हैं तो फिर वो एसिड्स डिपॉजिटेड होते हैं अर्थ की सरफेस के ऊपर दो वेज में. द फर्स्ट इज वेट डेपोजिशन एंड द सेकेंड इज ड्राई डेपोजिशन. इन वेट डेपोजिशन, वेट डेपोजिशन इज वट वी मोस्ट कॉमनली थिंक ऑफ एज एसिड रेन. द सल्फ्यूरिक एसिड एंड नाइट्रिक एसिड फॉर्म्ड इन द एटमोसफियर फॉल टू द ग्राउंड मिक्सड विद रेन, स्नो, फॉग और हेल. This is all about wet deposition. And next is the dry deposition. Acidic particles and gases can also deposit from the atmosphere in the absence of moisture as dry deposition. These acidic particles and gases may deposit to surfaces quickly or may react during atmospheric transport to form larger particles that can be harmful to human health. The diagram show clear difference between wet deposition and dry deposition. The wet deposition and dry depositions are both forms of acid rain, and these are more acidic than as compared to normal. In wet deposition, the acid rain is in the form of snow, fog, hail, and we use scrubbing of acid gases and fine particulates. And in dry deposition, के अंदर एसिड रेन में गैसेज और डस्ट पार्टिकल्स और पोल्यूशन जो है वो मिक्स हो जाते हैं और ये फॉल करते हैं ग्राउंड के ऊपर ड्राई फॉर्म में. एंड दिस इज़ कॉल्ड ड्राई डेपोजिशन. इसके अंदर हमारे पास एटमोसफेयर से वाटर मिक्स नहीं होता. वेट डेपोजिशन के अंदर हमारे पास एटमोसफेरिक मॉइस्चर भी एब्जॉर्ब हो जाता है. हाउ इज एसिड रेन फॉर्म्ड. रेन मस्ट पास थ्रू एन एटमोसफेयर पोल्यूटेड विद ऑक्साइड ऑफ सल्फर एंड ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन. The falling rain and snow react with these oxide of pollutants to produce often a mixture of sulfuric acid and nitric acid and water. When these acid carried down to the earth by precipitation, acid rain and precipitations occur. Rain जो है हमारी simple normal rain वो जब pass होती है atmosphere से, polluted atmosphere से, वहाँ पर oxides of sulfur भी present होते हैं, oxide of nitrogen भी present होते हैं, तो falling rain जो है वो react कर जाती है water के साथ, oxides of pollutant के साथ, and these are further mixed with atmospheric water and form sulfuric acid and nitric acid. Sulfur dioxide and nitrogen oxide interact with water vapor and sunlight, resulting the production of sulfuric acid and nitric acid. Sunlight और water के साथ react करते हैं हमारे पास sulfur oxide and nitrogen oxide, sulfur dioxide and nitrogen oxide, and they form sulfuric acid and nitric acid. Have we have some reactions to discuss the phenomena of acids formation. Sulfur react with atmospheric oxygen to form sulfur dioxide, which is the form of combustion of fossil fuel. Sulfur dioxide react with half molecule of oxygen to form sulfur trioxide, which is photochemical oxidant in the atmosphere. Sulfur trioxide react with atmospheric water or moisture to form sulfuric acid as acid rain, and nitrogen dioxide react with water to form nitric acid as acid rain. The pH of precipitation depend on both the amount of acid and the amount of water that is dissolving. कि जो pH है हमारे पास precipitation की वो depend करती है जितनी amount हमारे पास acid की उसके अंदर dissolve हुई है और जितनी amount of water की उसके अंदर dissolve हुई है. Causes of acid rain. For the last 10 years, acid rain has brought destruction of thousands of lakes and streams in United States, Canada एंड पार्ट्स ऑफ यूरोप. के पिछले 10 सालों से एसिड रेन ने बहुत ज़्यादा तबाही की है झीलों के अंदर, नदियों के अंदर, यूनाइटेड स्टेट में, कनाडा में, पार्ट्स ऑफ यूरोप में. टू मेन सोर्स ऑफ एसिड रेन आर सल्फर डाइऑक्साइड एंड ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन.
सल्फर डाइऑक्साइड इज अ कलरलेस प्रोडेंट गैस रिलेटेड एज बाई प्रोडक्ट ऑफ कंबस्टन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स कंटेनिंग सल्फर. सल्फर डाइऑक्साइड कैन आल्सो बी एमिटेड इन टू द एटमोसफियर बाई नेचुरल डिजास्टर और मीन. ओवरऑल 69.4% ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड इज प्रोड्यूस बाई इंडस्ट्रियल कंबस्टन. Only 3.7% is caused by transportation, 44% nitrogen emitted by transportation, 34% by electric utilities, and 17% by industrial boilers. टू मेन सोर्स हमारे पास इसी ट्रेन के हैं, सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन. सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो एक कलरलेस प्रोडेंट गैस है जो रिलेटेड करती है बाय प्रोडक्ट ऑफ कंबस्टन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स के साथ कंटेन करती है सल्फर को. सल्फर डाइऑक्साइड है उसको आल्सो एमिट होती है एटमोसफियर में नेचुरल डिजास्टर के जरिए से. ओवरऑल 69.4% सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो प्रोड्यूस होती है इंडस्ट्रियल कंबस्टन से एंड ओनली 3.7% कॉज बाय ट्रांसपोर्टेशन एंड 44% नाइट्रोजन एमिट होती है ट्रांसपोर्टेशन से, 34% इलेक्ट्रिक यूटिलिटीज से, 17% बाय इंडस्ट्रियल बॉयलर्स एंड 5% अदर सोर्सेस. द अदर मेन कंपोनेंट ऑफ एसी ड्रेन इज नाइट्रोजन ऑक्साइड. These are byproduct of firing processes of extreme temperature and in chemical industries, natural process from 5% of nitrogen oxide, transportation make 43% of nitrogen oxide and 32% belongs to industrial combustion. यहाँ पे वो हमें बता रहे हैं कि जो नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हैं वो कितने कितने परसेंट हमें कहाँ से मिल रहे हैं. एसिड फॉर्म the process that lead to the formation of sulfuric and nitric acid in precipitation also occur in fogs. The main difference between cloud and fog. What is the main difference between cloud and fog? Which is relevant to the water content. The liquid water content is of order 0.1 gram per cube in fog and the liquid content in cloud is approximately an order of magnitude larger. वो हमें ये कह रहे हैं कि में जो मेन डिफरेंस है हमारे पास क्लाउड में और फोग में वो क्या है. फोग में जो वाटर कंटेंट होता है वो 0.1 ग्राम पर क्यूब होता है और जो क्लाउड्स में होता है वो अप्रोक्सीमेटली ग्रेट लार्जर मैग्नीट्यूड होता है देन फोग. इम्पैक्ट्स ऑफ एसिड रेन और इफेक्ट ऑफ एसिड रेन ऑन वेजिटेशन एंड फॉरेस्ट. एसिड रेन डज नॉट यूजली किल द ट्रीज डायरेक्टली. एसिड रेन डायरेक्टली ट्रीज को किल नहीं करती. इंस्टेड इट मोर लाइकली टू वीकेंस द ट्रीज बाय डैमेजिंग देयर लीव्स. ये क्या करती है उनको कैसे किल करती है. वीकन कर देती है ट्रीज़ को डैमेज करके उनके लीव्स को, लिमिट कर देती है उनके न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी को एंड पॉइजंस कर देती है डैम बाय द स्लो रिमूवल ऑफ टॉक्सिक सब्सटेंस फ्रॉम द सॉइल. सॉइल से स्लो रिमूवल टॉक्सिक सब्सटेंस के जरिए से उनके लीव्स को वीकन कर देती है. एसिड ड्रेन रिमूव द प्रोटेक्टिव लेयर ऑफ लीव्स दैट प्रिवेंट इट फ्रॉम बैक्टीरिया एंड वायरस इन्फेक्शन. एसिड ड्रेन जो प्लांट्स होते हैं उनकी प्रोटेक्टिव लेयर को ख़त्म कर देती है जो उनको प्रिवेंट करते हैं फ्रॉम द इन्फेक्शन ऑफ वायरस एंड बैक्टीरिया. एट द सेम टाइम एसिड ड्रेन काज release toxic substance into such as aluminium in the soil. These are very harmful to tree and plants even if contact is limited. सेम टाइम में ही वो हमारे पास सॉइल में एलुमिनियम जो है वो रिलीज़ हो रहा है जो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है ट्रीज़ और प्लांट्स के लिए चाहे उसका कॉन्टैक्ट बहुत ज़्यादा लिमिटेड होता है. एसिडिक सब्सटेंस आल्सो वॉश अवे इन रन ऑफ दैट कैरीज द सब्सटेंस इनटू रिवर्स स्ट्रीम एंड लेक्स. एसिड सब्सटेंस जो हैं वो वॉश अवे हो जाते हैं पानी के साथ वो बहकर झीलों में और नदियों में चले जाते हैं. एसिडिक सॉइल कैन नॉट डिलीवर न्यूट्रिएंट्स प्रॉपरली और फिर सॉइल जो है वो न्यूट्रिएंट्स प्रॉपरली उनको डिलीवर नहीं करती. द एच पॉजिटिव आयंस प्रेजेंट इन एसिड्स रेन वाटर बिकम इंस्ट्रूमेंटल फॉर डीमिनरलाइजेशन ऑफ सॉइल एंड रिप्लेस इम्पोर्टेंट
एंड रिप्लेस इम्पोर्टेंट प्लांट न्यूट्रिएंट्स, और अपने साथ रिप्लेस कर देती है इम्पोर्टेंट प्लांट्स के न्यूट्रिएंट्स को, लाइक कैल्शियम को, मैग्नीशियम को, पोटाशियम, सोडियम, मैंगनीज, जिंक एट्सेट्रा. हैव मैंगनीज टू पॉजिटिव प्लस टू हाइड्रोजन एटम पॉजिटिव कंबाइंड एंड हेयर केटाइन एक्सचेंज साइट अक. द मैंगनीज टू पॉजिटिव इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है एंड टू हाइड्रोजन आइंस पर केटाइन साइट एक्सचेंज हो रही है. एच टू पॉजिटिव हमारे पास बन रहा है. एलुमिनियम प्रेजेंट इन द सॉइल इन द फॉर्म ऑफ एलुमिनोसिलिकेट एट नॉर्मल पीएच एलुमिनोसिलिकेट आर क्वाइट इनसॉल्युबल एंड देयर अवेलेबिलिटी इज निग्लिजिबल. एलुमिनियम जो सॉइल के अंदर प्रेजेंट है उसको हम एलुमिनोसिलिकेट कहते हैं. नॉर्मल पीएच में एलुमिनोसिलिकेट जो है वो क्वाइट इनसॉल्युबल है और उसकी अवेलेबिलिटी जो है वो निग्लिजिबल है. व्हेन सॉइल पीएच बिकम एसिडिक, जब सॉइल की पीएच एसिडिक हो जाती है एलुमिनोसिलिकेट डिसॉल्व टू रिलीज एलुमिनियम थ्री स्पीशीज विच कैन बी एलुमिनियम थ्री पॉजिटिव स्पीशी विच कैन बी टेकन अप बाय द प्लांट्स रूट एंड कॉजेस टॉक्सिसिटी टू द प्लांट. जो के टेकन अप हो जाता है प्लांट्स की रूट्स में और काज कर देता है उनके अंदर टॉक्सिसिटी. इफेक्ट ऑन फिशरीज एंड एक्वेटिक इकोसिस्टम. द इफेक्ट ऑफ एसिड रेन आर मोस्ट क्लियरली सीन इन द एक्वेटिक एंड वाटर इन्वायरमेंट्स सच एज स्ट्रीम्स, लेक्स एंड मार्शेस. इट आल्सो फॉल डायरेक्टली ऑन एक्वेटिक हैबिटेट्स फॉलिंग ऑन फॉरेस्ट फील्ड बिल्डिंग एंड रोड्स. के जो एसिड रेन है वो डायरेक्ट एक्वेटिक हैबिटेट के अंदर फॉल करती है एक्वेटिक इन्वायरमेंट में और उनको हार्म्स कर देती है, उनको इफेक्ट करती है. मोस्ट लेक्स एंड स्ट्रीम्स हैज़ पीएच बिटवीन 6 and 8. इफेक्ट ऑफ एसिड ड्रेन ऑन बिल्डिंग्स एंड हिस्टोरिकल मोनूमेंट्स. एसिड ड्रेन कैन रन बिल्डिंग्स एंड स्टैचूज बाय स्ट्राइपिंग अवे द स्टोन्स दैट वाज यूज टू मेक दोज स्ट्रक्चर्स. एसिड ड्रेन बिल्डिंग्स के ऊपर रन करती है और स्टैचूज के ऊपर और उतार देती है उनके ऊपर की लेयर को जिस स्टोन्स के जरिए से वो बने होते हैं. एंड मेनली दे आर दे मेक स्टोन स्ट्रक्चर्स दी एंड मेनली यूज टू मेक दो स्ट्रक्चर्स. लाइम स्टोन एंड मार्बल वर कॉमन मटीरियल. लाइम स्टोन और मार्बल जो है वो कॉमन मटीरियल्स हैं जो यूज होते हैं मेक पार्ट्स ऑफ बिल्डिंग्स एंड होल स्टैचूज दैट वर मेन टू बी एक्सपोज टू द आउटडोर. टू द सरप्राइज ऑफ आर्किटेक्ट्स द एसिड इन एसिड ड्रेन कुड टर्न द कैल्शियम कार्बोनेट मोलिक्यूल दैट मेड अप ऑफ स्टोन मटीरियल इन टू कैल्शियम सल्फेट मोलिक्यूल. एसिड ड्रेन डिस्ट्रॉयज स्टेन ग्लास विंडोज कोरोड्स मेटल एंड आल्सो रन्स द पेंट कलर. एसिड ड्रेन डिस्ट्रॉय कर देती है स्टेन ग्लासेस को, विंडोज को कोरोड कर देती है, जंग लगा देती है मेटल्स पर और रन्स करती है पेंट कलर को ख़राब कर देती है. एसिड ड्रेन रिएक्ट विद कैल्शियम टू फॉर्म कैल्शियम बाइकार्बोनेट विच कैन बी ईजिली वॉश्ड अवे. वन ड्रास्टिक इफेक्ट ऑफ एसिड ड्रेन कैन बी सीन वन ऑफ द सेवन वंडर्स ऑफ द वर्ल्ड ताजमहल इन इंडिया. एक ड्रास्टिक इफेक्ट जो है एसिड ड्रेन का हमारे पास सीन हुआ है दुनिया के सात अजूबों में से. जो ताजमहल हमारे पास है इंडिया में, इसने डैमेज कर दिया है हिस्टोरिक मोनूमेंट्स को. ताजमहल को ऑफन विच हैव वी हैव ऑफन डिस्क्राइब एज स्टोन कैंसर और स्टोन लिप्रोसी. The chemistry of attack by acid rain on historical monuments involves the leaching of CaCO3 and Fe2O3 by H2SO4. Buildings can be damaged by acid rain because it dissolves the stone or corrodes the metal that is exposed to the weather. The marble walls and pillars of these great man-made monuments are found to be getting eroded by acid rain. जो मार्बल वाज और पिलर्स हैं इस ग्रेट मोनूमेंट के वो अफेक्ट हो रहे हैं एसिड रेन की वजह से. एसिड रेन कैन डैमेज बिल्डिंग्स एंड ब्रिज विच मेटालिक पार्ट्स दैट आर एक्सपोज टू द रेन एंड फॉग. एसिड रेन आल्सो कोरोड्स द सर्टेन टाइप ऑफ मैटर फॉर एग्जांपल कॉपर, निकल, जिंक, ब्रॉन्ज एंड सर्टेन टाइप ऑफ स्टील. इफेक्ट ऑफ एसिड रेन ऑन एनिमल्स. एसिड रेन आल्सो इफेक्ट एनिमल्स
When acid rain reaches the earth's surface, the acid sinks into the soil and enter water system such as river, lakes and streams. In aquatic ecosystem, acid rain harms the animals by increasing the acidity of the water. वाटर की एसिडिटी को इंक्रीज करके ये इकोसिस्टम वो एक्वेटिक वाटर के इकोसिस्टम में अंदर रहने वाले तमाम जानदार जानवरों को ये मुतासिर करते हैं. दिस इंक्रीज द अमाउंट ऑफ एलुमिनियम एब्जॉर्ब्ड फ्रॉम द सराउंडिंग सॉइल मेकिंग द वाटर टॉक्सिक फॉर एक्वेटिक एनिमल. इन एरिया वेयर द पी एच ऑफ वाटर ड्रॉप्स बिलो 5 देर आर फ्यूवर क्राइफिश और इंसेक्ट्स. Increasing the acidity also affect the growth rate and reproduction capabilities of fish. ये fish के reproduction rate में और growth rate में भी affect को भी effect कर रहे हैं. Acid rain also has an effect on animal living in the forest. ये जो forest के अंदर हमारे पास animals रहते हैं उनको effect करती है. कैसे कि ये change कर देती है, promote कर देती है soil को harder to trees. Soak up water, water उनमें से soak जाता है. When trees and plants die off or जब प्लांट्स और ट्रीज मर जाते हैं तो जानवरों के लिए इनफ फूड अवेलेबल नहीं होती कि वो ज़िंदा रह सकें फॉरेस्ट इकोसिस्टम में. इफ़ेक्ट ऑफ एसिड रेन ऑन ह्यूमन हेल्थ. ह्यूमन हेल्थ के ऊपर एसिड रेन के इफेक्ट क्या है. एसिड रेन अफेक्ट ह्यूमन हेल्थ एडवर्सली. इट हैज़ द एबिलिटी ऑफ हार्मिंग अस बाय द एटमोसफियर एज वेल एज द सॉइल वेयर द फूड वो ईट इज़ ग्रोन. कि जो फूड हम खाते हैं उसको सॉइल के ज़रिए से डैमेज करके और हमें ये एटमोसफेयर में भी हमारे लिए इफ़ेक्टिव है. एसिड रेन रिजल्ट इन द टॉक्सिक मेटल ब्रेकिंग लॉज फ्रॉम द केमिकल कंपाउंड दे अकर इन नेचुरली. वाई टॉक्सिक मेटल मे बी डेंजरस बट एज लॉन्ग एज दे एग्जिस्ट इन कम्बिनेशन विद अदर एलिमेंट्स दे आर नॉट हार्मफुल. वंस एसिड रेन काजेस दिस टॉक्सिक मेटल टू बी रिलीज दे कैन इनफिल्ट्रेट टू ड्रिंकिंग वाटर एंड द एनिमल्स और क्रॉप्स दैट ह्यूमन यूज एज सोर्स ऑफ फूड. तो जिस तरह हम इनफिल्ट्रेट पानी को पीते हैं या वो इनफिल्ट्रेट पानी अगर हम क्रॉप्स में हमारे जाता है तो वो इनडायरेक्टली हमारे ह्यूमन बींग्स में भी चला जाता है और उनके लिए इफेक्टिव है. दिस कॉन्टेमिनेशन फूड कैन डैमेज द नर्व्स इन चिल्ड्रंस एंड रिजल्ट वेयर ब्रेन डैमेज और इवन डेथ. तो ये चिल्ड्रंस की नर्व्स को डैमेज करता है, स्वेयर ब्रेन डैमेज करता है और डेथ भी कॉज कर सकता है. एंड अदर एडवर्स हेल्थ इफेक्ट ऑफ एसिड रेन ऑन ह्यूमन इज द रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम्स इट काजेज. द एमिशन ऑफ नाइट्रोजन ऑक्साइड्स एंड द सल्फर डाइऑक्साइड्स काज रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम्स लाइक थ्रॉट, नोज एंड आइज इरीटेशन, हेड एच, अस्थमा एंड ड्राई कफ. एसिड रेन इज पार्टिकुलरली हार्मफुल फॉर breathing or for those who suffer from asthma. In fact, even the lungs of healthy people can be damaged by the pollutant in acid air. Some other effects are described. Possible effect on humans, lungs, skin, hairs, etc. The heavy metals released by acid rain may also cause potential threat to the human health. Phytotoxicity from the acid forming gases, particularly sulfur dioxide and nitrogen dioxide, they accompany acid rain, reduction of visibility by sulfate aerosols and the influence of sulfate aerosols on physical or optical properties of clouds. Control measures to acid rain. Acid rain is one of the biggest environmental hazard that we are facing today and strong measures must be taken to prevent it before it is too late. Acid rain adversely affect plants, animals, human beings and as a result it is not something that we can afford to ignore. Acid rain बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट काज कर रही है, बहुत ज़्यादा डैमेज कर रही है, डिस्ट्रॉय कर रही है हमारे एटमोसफियर को. तो ये हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते, उसके लिए हमें कुछ एहतियाती तदाबीर को अपनाने की ज़रूरत है. It is our duty towards ourselves and towards our fellows human beings to do all we can to prevent and reduce presence and increase acid rain in our environment. The only practical example to encounter to problem of acid rain is to control the pollutants causing acid rain. तो हम किस तरह से इस चीज़ पर कंट्रोल कर सकते हैं, हम पोल्यूटेंट काजिंग एसिड रेन पर कंट्रोल करके एसिड रेन को कंट्रोल कर सकते हैं. ये हमारी ड्यूटी है हमारे फेलोज़ की. एक सिटीज़न होने के नाते हमें इन एहतियाती तदाबीर पर अमल करना ज़रूरी है. वन ऑफ द मोस्ट फंडामेंटल एसिड ड्रेन सॉल्यूशन इज टू यूटिलाइज फ्यूल इज दैट बर्न मोर क्लीनली और टू बर्न कोल मोर एफिशिएंटली.
हमें कोल को एफिशिएंटली तरीके से यूज़ करना और फॉसिल फ्यूल्स को, तो हम दिस विल ग्रेटली रिड्यूस द पॉसिबिलिटीज ऑफ एसिड रेन डिवेलपिंग इन द एटमोसफियर. एज फास्ट एज इंडस्ट्रियल पावर प्लांट्स आर कंसर्न दैट बेस्ट सोल्यूशन इज टू अटैच डिवाइस नाउन एज स्क्रबर इन द चिमनीज ऑफ दिस प्लांट. द स्क्रबर्स रिड्यूस द अमाउंट ऑफ सल्फर प्रोड्यूस इन दिस स्मोकी बाई 90-95%. स्क्रबर इज अ डिवाइस विच विच क्लीन्स एयर पोल्यूटेंट. व्हीकल्स एंड कार्स मस्ट बी मैंडेटरी रिक्वायर्ड कंप्लाई विद द वेरी टाइट एंड एफिशियंट एमिशन स्टैंडर्ड. फिटिंग कैटेलाइट कन्वर्टर्स इंटू द एग्जास्ट इंटू द पाइप्स ऑफ द व्हीकल्स ऑल्सो रिड्यूस द अमाउंट ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस बाई द व्हीकल्स. फॉर इंडस्ट्रियल पावर प्लांट्स दीज आर मैनी मोर एसिड रेन सोल्यूशंस दैट मस्ट बी इन्फोर्स्ड एज दे आर क्लियरली बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर टू द फॉर्मेशन ऑफ एसिडिफाइड वाटर ड्रॉपलेट्स इन टू द एटमोसफियर. इंडस्ट्रीज मस्ट बी क्लीन देयर एमिशन इक्विपमेंट्स एंड चिमनीज एंड पाइप्स. आल दीज एसिड ड्रेन सोल्यूशंस विल बी पॉइंटलेस अनलेस पीपल्स आर इन्फोर्स्ड एंड एजुकेटेड अबाउट द इल इफेक्ट एंड हार्म्स ऑफ एसिड ड्रेन. अ वाइड स्प्रेड एंड नेशन वाइड एफर्ट मस्ट बी मेड टू मेक पीपल अवेयर. ओनली आफ्टर दैट इज डन विल आल द एसिड ड्रेन solutions actually make a difference. We must conserve energy. Energy conservation will result in reduced fuel consumption and hence slower emission of sulfur oxide and nitrogen oxide. Desulfurization and denitrification of fuel stack gases and increased use of fuel naturally low in sulfur content. Substitution for fossil fuels by use of renewable energy resources like solar energy, biofuels, wind and hydroelectric power, etc. may offer future solutions to these problems. Thank you.